अगर आप भी परेशान हैं अपनी खाँसी से, तो मैं आज आपको बताती हूँ कि आपको ऐसा क्या करना चाहिए जो आपकी खाँसी को कुछ ही टाइम में ठीक कर देगी और आपको बहुत ही अच्छा आराम मिलेगा। तो चलिए बताती हूँ आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहले आपको लेना है आधी चम्मच मुलेठी पाउडर और आधी ही चम्मच आपको लेना है दालचीनी पाउडर और 1 चम्मच आपको लेना है हनी यानी कि शहद। इन तीनों को मिक्स करें आप और इन तीनों को मिक्स करने के बाद आपको 1 गिलास गर्म पानी में इसको खाना है। अगर आप करते हैं तो आप कंटिन्यूअसली कुछ टाइम तक करें और आपको देखने को मिलेगा कि आपको बहुत ही आराम आपकी खाँसी में मिल रहा है और साथ में ये आपको बहुत ही स्ट्रॉन्ग भी बनाएगा क्योंकि ये इम्यूनिटी बूस्टर भी होता है। तो अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।